भारी बारिश और हथनीकुंड बैराज से छोड़े गए पानी ने यमुना को उफान पर ला दिया है। अलीगढ़ के टप्पल इलाके में बाढ़ ने विकराल रूप ले लिया है। महाराजगढ़, शेरपुर, घरबार, मालव, उटासनी और किशनगंज समेत दर्जन भर गांव बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। ग्रामीण नावों के सहारे घर छोड़कर ऊंचे इलाकों की ओर पलायन करने लगे हैं। हालात को देखते हुए प्रशासन ने रेड अलर्ट जारी कर दिया है। एनडीआरएफ की टीमें लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन चला रही है। सबसे बड़ी मार किसानों पर पड़ी है। हजारों बीघा फसल पानी में डूबकर तबाह हो चुकी है। जिला प्रशासन हालात पर नजर बनाए हुए है, लेकिन ग्रामीणों की परेशानी लगातार बढ़ रही है। मेरा नाम क्या है मैम? कुसुम। कहाँ की रहने वाली है? महाराजगढ़ की। अच्छा, क्या है यहाँ पर, क्या स्थिति है आपकी? स्थिति ये है कि गांव में पानी आ गया, सारे गांव में पानी पानी हो रहा है। अच्छा, प्रशासन ने क्या सुविधा कर रखी है? अच्छी सुविधा ना करे प्रशासन, जब ही पहले आए थे, अब तो कोई सुविधा नहीं है। एक कैरम बोर्ड है, उसमें कहाँ तक आदमी को डोंगे हैं? अपनी घर की नावें उनते जीत रहे हैं, आधा गांव तो वहाँ डूबा जा रहा है। बताओ तो आपके कितने सदस्य अंदर हैं अभी? अभी तो बहुत ही रह गए, कम से कम 50-100 तो होंगे लगभग। अच्छा, परिवार वाले अभी नहीं आए आपके? परिवार वाले रह गए, कुछ आ भी गए। अब बताओ घर ने छोड़ के कैसे आ जाएंगे? तो कहाँ जा रहे हैं अब आप लोग? जा कहाँ रहे हैं अभी तो नहीं। बंदा पे भी कुछ मंडी की बोल रहे हैं कि मंडी पे जाओ, कुछ बंदा पे पड़े, इधर उधर ऐसी भटकते डोल लें। कोई सुविधा ऐसी है ही ना हमका। आज सर, क्या नाम है आपका? मैं राजू सिंह निषाद, क्षेत्र पंचायत सदस्य। अच्छा सर, किस गांव के रहने वाले हैं आप? मैं ही गांव किशनपुर का। अच्छा सर, ये बाढ़ की जो यहाँ समस्या आई है लोगों को, सर कैसा है यहाँ पर? कितने गाँव में बाढ़ का पानी है और आपके गाँव में क्या स्थिति है? स्थिति बहुत खराब है सर। गांव कम से कम 8-10 गांव यहाँ पड़ते हैं जो बाढ़ की चपेट में हैं। स्थिति बहुत ज़्यादा खराब है, फसल वसल भी सब नष्ट है। तो प्रशासन क्या काम कर रहा है यहाँ पर? प्रशासन अपना काम कर रहा है। तो लोगों के लिए राशन वगैरह या खाद्य सामग्री वगैरह तो उपलब्ध करा रहे हैं? बता रहे हैं जो टप्पल मंडी में बाढ़ चौकी की व्यवस्था करी गई है, खाने की भी, राशन की भी, पशुओं के चारे वारे की भी। अब लगातार पानी बढ़ रहा है या घट रहा है? पानी बहुत काफ़ी बढ़ रहा है सर, लगातार कंटिन्यू बह रहा है। तो क्या स्थिति है गांव के अंदर? स्थिति बहुत खराब है, सारे गाँव में पानी पानी है। कहीं जगह ऐसी भी नहीं है जहाँ कोई बची हुई है।